चिड़िया काफी दूर उड़ने के बाद भी बिना रास्ता भटके अपने घोंसले में वापस कैसे आ जाती है। तो चले दोस्तों, इस बेहतरीन फैक्ट्स को जानने से पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। जिस तरह हम इंसान दिशाओं को पहचानने के लिए कंपास का इस्तेमाल करते हैं, उसी प्रकार पक्षियों में भी इनबिल्ट कंपास यानी उनकी आंखों की रेटिना में क्रिप्टोक्रोम्स नामक एक प्रोटीन पाया जाता है और इसी क्रिप्टोक्रोम्स के जरिए पक्षियों के दिमाग में सिग्नल मिलता है और इसी सिग्नल के जरिए पक्षियां दिशाओं की पता यानी कि अपनी रास्ते की पता कर लेती है। और एक बात यह भी है मेरे दोस्तों की चिड़िया अपनी रास्ता ढूंढने के लिए सूरज की रोशनी और सितारों का भी इस्तेमाल करते हैं। इसीलिए आसमान पर घने बादल होने पर कई बार प्रवासी चिड़ियों को रास्ता भटका हुआ भी पाया गया है।